जी, वेलकम टू ऑल आर एनआरआई प्रेस क्लब पार्टिसिपेंट्स फ्रॉम यूएस, कनाडा एंड इंडिया. आई एम योर होस्ट रुपेंद्र सिंह फ्रॉम nripress.com. आवर टुडेज़ हॉट टॉपिक इज विल गुजरात एंड हिमाचल इलेक्शन रिजल्ट 2022 इंपैक्ट ऑन 2024 पोल्स. दिस इंपैक्ट मे बी ह्यूज अपॉर्चुनिटी फॉर द ऑपोजिशन पार्टीज. सो 60% NRIs said that it would have a huge impact on the crucial polls in 2024. So now I request Agare Singh Garewal ji from Los Angeles to proceed further with our NRI Press dot club scholars worldwide. So yes, please, Agare Singh Garewal ji. Okay, thank you ji. I'm Agare Singh Garewal from Los Angeles, California. Welcome to all my friends and NRI Press scholars, Professor Dr. Sudarshan Kapoor ji, then Peshawar Singh Tillon ji from Fresno, Ontario, Windsor, Canada, to Lawyer Harinder Pal Chima ji, and Sukhpal Banga ji, engineer from Windsor, Ontario, Canada, Michigan Professor Vinod Gupta ji, and Professor Kesh Patel from Los Angeles. He is in Gujarat right now. Lawyer apne Kashmir Singh Malli ji from Jalandhar. Rupi Singh, IT specialist from Punjab. From this election, ek gal talk jehdi hai very clear ho chuki hai ki India di politics hai different from the world. Why I say that? Because it's a jaat paat, caste system. ਧਰਮ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਰ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਕੁਛ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਉਹ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਬੀਜੇਪੀ ਬੈਗ 52.52% ਵੋਟਸ ਹਿਸਟੋਰਿਕ ਵਿਕਟਰੀ ਦਿਸ ਰੈਕਰਡ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊ 150 ਸੀਟਸ ਇਨ ਗੁਜਰਾਤ ਇਨ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਬੀਜੇਪੀ ਰਿਸੀਵਡ ਏ ਹੈਵੀ ਬਲੋ ਆਫਟਰ ਦਾ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਨ 40 ਸੀਟਸ BJP also lost in the municipal corporation of New Delhi. Today, BJP, maybe some people stand, maybe they have a lot of challenge from other parties. Congress took 17 seats only in Gujarat. And after that, they also suffered in New Delhi. When they come back in Himachal Pradesh, is a great morale booster for the Congress party. That they are thinking that they will come back again. Aam Party rise by winning 5 seats, 30% most votes in Gujarat. Now Aam Party turned itself really national party. There's a big challenge for BJP also to the Congress. They accept or not. Now Congress is in danger. I can say that BJP is not safe either. Okay, let me start with Peshawar Singh ji, Tillon sahab. Thank you, Gary ji. Ma'am, just going back to the topic ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਕਿ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀਆਂ ਤੇ ਹਿਮਾਚਲ ਦੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ 2024 ਤੇ ਇੰਪੈਕਟ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਇੱਕ ਮਾਰਗ ਦਰਸ਼ਨ ਆ 2024 ਦੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਮੈਂ ਦੂਸਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਟੈਸਟ ਮੈਚ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪਰ ਅਸਲੀ ਜੰਗ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ 2024 ਵਿੱਚ ਹੋਵੇਗੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਵਰਤਾਰਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਤਿੰਨੇ ਫੋਰਸਿਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਿੰਨੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੇ ਹੈਡ ਬਿਨ ਬੈਡਲੀ ਇੰਜਰਡ ਦੇ ਹੈਡ ਬਿਨ ਵੂਡਿਡ ਸੋ ਦੈਟ ਸੋ ਫਾਰ ਦੈਟ ਦੇ ਆਰ ਲਿਕਿੰਗ ਦੇਅਰ ਵੂਡਸ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਝਾਤੀ ਮਾਰ ਰਹੀਆਂ ਵੀ ਇਹ ਬਣਿਆ ਕੀ ਆ ਨੰਬਰ ਇੱਕ ਬੀਜੇਪੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਚਾਨਣ ਹੋ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੇ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਿੰਦੂਤਵ ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਆ ਉਹ ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਗੁਜਰਾਤ ਤੱਕ ਹੀ ਸੀਮਤ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉੱਥੇ ਰਹੇਗਾ ਸੋ ਦੇ ਹੈਵ ਟੂ ਟੋਟਲੀ ਥਿੰਕ ਅਬਾਊਟ ਦਾ ਹੋਲ ਵਿਜ਼ਨ ਅਬਾਊਟ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਏ ਲਾਈਟ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦੈਟ ਟਨਲ ਮੇ ਬੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮੈਸੇਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਇਹੋ ਹੀ ਆ ਕਿ ਲੱਗੇ ਰਹੋ ਮੁੰਨਾ ਭਾਈ ਉਹ ਜੋ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਇਲਸ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਆਮ ਵਰਕਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਖਤਰਾ ਮੁੱਲ ਲੈ ਲਿਆ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਤੋਪਾਂ ਸੀ ਉਹ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਚਲੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੀ ਕਰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋਣਗੇ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਣਾਂਗੇ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ
पर वो गेम जड़ी आ वो जड़ी वो गल करते सी कि थल्यों गल उपर नू चलनी असी कांग्रेस नू दोबारा बिल्ड करना फिर आई थिंक दे हैव स्टार्टेड इन बट दे हैव अ लॉन्ग वे टू गो। आम आदमी पार्टी वास्ते वड्डी खुशखबरी आम आदमी पार्टी वास्ते ही नहीं सिर्फ देश वास्ते भी है कि जे जड़ी तीन पार्टियां हुण हो गईआं हुण जड़ियां मतलब एक वो कौमी पद्धर ते तीसरा बदल भी जड़ा वो आ गया नहीं तो हुण तक उहो सीगा भी वह उत्तरकांड वो मैचना ते वो वारी वारी वो चलता सी ते ये तीन जने जड़े जड़े ना ते तीसरी पार्टी जड़ी है ना जे आम आदमी पार्टी पावर विच ना आएगी ते आम आदमी पार्टी विरोध विच भी जड़ा जड़ा झीक ला के पींदे सी ना वो झीक ला के नहीं पीन देणगे उहनां नूं ते दे विल कीप देम ऑन देयर टोस ते जदों आप ही मतलब पावर विच आउंदे ते वो तो फिर वो इहनां नूं पता भी इहनां की करना अदरवाइज दे विल ऑलसो गो द सेम वे। पर मैं समझदा भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जी भगवंत मान वास्ते है कि आम तौर पर जो भी कोई प्रोग्राम शुरू होंगे ना वो एक मिसाल देंदे होंगे शेर बोलते होंगे अपना सुरजीत पात्र का कि मैं लभ के लिया कि तू कलमा तू तू कलमा जोगी जमीन रखी। मेरा ख्याल है इतों उन्होंने ये भी सबक मिलना चाहिए भी मैं वो ना मैं बाहर कलमा लभदा फिर तो मेरी जमीन ही जी पंजाब खिसक जाए तो मैं कलमा ही ले फिर मुड़ के तो दे हैव टू नाउ स्टिक टू पंजाब एंड मेक श्योर भी ये जमीन जी जी उन्होंने पैर लगे से वो उन्होंने थले रहे और जड़िया ऊनताइया जड़िया क्रिटिसिजम उन्होंने आया भी इन्नी गैर हाजरी बाहर लाई है तुम जी वो किमें तो मेकअप करना और जरा काम जरा हम नौ महीने का इन्हों का हो गया जरा पीरियड शुरू हो जाना तो आने ना कि अब इस माला से कोई गंगा निकलनी चाहिए लोग जड़े ना दे आर नाउ वेटिंग फॉर फॉर द बेबी टू कम सो दैट इज दैट टेस्ट। थैंक यू जी पिछौर सिंह जी। सुखपाल जी फ्रॉम विंडसर कनेडा तो जी सुखपाल जी हाँ जी जो रिजल्ट आए आए तो एज पर एस प्रडिक्टड ही सके बीजेपी वॉज विनिंग और बीजेपी जो बड़ा फ्रेंडली मैच खेल रहे बीजेपी वाले और आम आदमी पार्टी वाले इन्होंने काफ़ी इन्हों दीटा खादी आई हैं बीजेपी मेजोरिटी आई है मैक्सीम मेजोरिटी। दूजी गल हो गई दिल्ली की एम सी डी की उत्थे भी हमेशा फ्रेंडली मैच ही होंगे गा वो बीजेपी वाले ने उत्थे आम आलियां नूं जितण दित्ता उधर आम आलियां नूं दी हेल्प कर ली सो गिव इट गिव एंड टेक चलता रहा बहुत चिर तो चल रहा है। रही गल हिमाचल की हिमाचल की देखो जी बीजेपी उत्थे भी जित सकती सी लेकिन जिहड़ा शांता कुमार फैक्टर सीगा उन्होंने उन्हें पासे रख के पिछले पांच साल वो नवें बंदे नूं बनाया सीगा वो अंदर खाते सारिया वोटा उधर पै गई है उत्थे भी कुछ ये नहीं कह सकते भी आम आले ने उन्होंने कोई कांग्रेस नूं नुकसान होया हो सकता इट्स अदर वे बट मैं मेन जरा है मैं आम आदमी पार्टी तो जमें केजरीवाल जी तो लिख के दे रहे थे फोटो भी पई हुई है कि हमारी सरकार बन रही सो इदा के जोड़े काम नहीं करने चाहिए। बाकी ये जो हारे है जिदा इन्हों वोट्स पई है वो जी है पंजाब की परफॉर्मेंस से पई आ हुण हुणे अपने पिछौरा सिंह ने जी ने हुण सुनाई है कि कविता भी तू लभ के रखी जमी जमीन मैं कलमा रखूँ अजकल ये उल्ट पासे हो रहा भगवंत मान तो यह हूँ ढुक रहा भी तू मैं लभ तू लभ के रखी पुत मामा दे मैं रफलां लैके आवांगा तो रोज़ रोज़ जोड़े दिन दिहाड़े इतने कतल हो रहे हैं इट इज लॉ एंड ऑर्डर जिवें मैं कहना हुंदा भी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है जी ते मेरे ख्याल नाल नहीं लगता कि ज्यादा दिन चलणगे पार्टी वाले ने इहनूं आप ही शंट कर देना उन्होंने लाइन विच बैठे हुए आ बंदे बहुत बैठे हुए आ सो ये बस मैं इन्ना ही कहूंगा भी तिने पार्टी है जी ठीक है ये गल ठीक है भी पांच वोट्स लै गए कितने बंदा कह रहा है मैं मेजोरिटी ना गवर्नमेंट बना रहा सो इट इज ऑलसो एम्बैरसमेंट फॉर सो बस इन्ना ही मैं कहूंगा जी जे भी जिहड़ी भी पार्टी का चौबी बार चौबी का टू फार आ जी इलैक्शन जी 24 के इलैक्शन वाले कोई भी हवा बग सकती है हो सकता बीजेपी आ जाए हो सकता अपने कांग्रेस थोड़िया सीट्स लै जाए बट जो लग रहा है बीजेपी आऊगी 24 च 29 च किसी होर नूं चांस मिल सकता। थैंक यू वेरी गुड प्रोडक्शन विनोद गुप्ता जी प्रोफेसर साहब मिशिगन। देखो मैं चार पार्ट च डिवाइड करदा इन्नू एक तां गुजरात च बीजेपी दी विक्टरी एक्सपेक्टेड सी 100% क्योंकि इंडिया दा रिकॉर्ड है कि जे प्राइम मिनिस्टर किसी थिड़दा ना ते ओह कदी वी पुराना रिकॉर्ड कढ लो जिहड़ा इलैक्टेड प्राइम मिनिस्टर एक्सेप्ट मनमोहन सिंह नोमिनेटेड सी उत्थे वो हमेशा लैंडस्लाइड जीता है। नंबर टू जिहड़े दो स्टेटा दिल्ली और हिमाचल मोदी ने हिमाचल च कहा सी कि हर वोट हिमाचल दी मेरी वोट है सो जिहड़ा मोदी दा जिहड़ा गुजरात नू छड़ के मोदी दा जिहड़ा है ना एक नया कोई नया स्लोगन नहीं चलेगा चलिया
दैट इज़ वन फैक्टर, क्योंकि जिहड़ा और हिमाचल दे अंदर 98% हिंदू रहिंदा, मैं फिगर पढ़ रहा से भी हिंदू पॉपुलेशन कितनी है, 92-93% है। जिहड़ा हिंदू वाला स्लोगन सी ना, वह हिमाचल बिल्कुल नहीं चलिया, RSS का स्लोगन बिल्कुल नहीं चलिया। नंबर एक। नंबर टू, म्यूनसिपल कारपोरेशन ऑफ दिल्ली, क्योंकि क्योंकि दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी की गौरमेंट सी, और दिल्ली के अंदर सारी सेंटर की मिनिस्ट्री बैठी है, सारे मिनिस्टर उत्थे घूमे, योगी नाथ घूमया, दे वर डिफीटिड, प्राइम मिनिस्टर बैठा उत्थे। तो दिल्ली के अंदर डिफीट होना म्यूनसिपल कारपोरेशन च, ये कोई छोटी मोटी गल नहीं, क्योंकि अमित शाह ने जी दिल्ली च कारपोरेशन बनाई सी, उहदा ऑब्जेक्टिव सी कि असी दिल्ली असैम्बली तो बाद MCD जित जाएंगे, पर वो बैडली डिफीट होने। नंबर जिहड़ा फोर्थ इंपोर्टेंट पॉइंट है, हिंदुस्तान के 7 विधानसभा के इलैक्शन होए ने। उड़ीसा च BJP 25,000 वोटर नाल हारी है, महाराष्ट्र च जिहड़ी शिवसेना का चीफ मिनिस्टर BJP ने डिफेक्ट करा के नवा चीफ मिनिस्टर बनाया सी, जिहड़ा पुराना है असली शिवसेना वाला, वह उत्थे जितया काफ़ी वोटर नाल। नैक्सट जिहड़ा UP के अंदर 3 इलैक्शन होए हैं, एक पार्लीमेंट का इलैक्शन होया, मणिपुरी का इलैक्शन, उत्थे समाजवादी पार्टी 2.5 लाख वोटर नाल जीती है। 2 इलैक्शन उत्थे विधानसभा के होए ने, खटोली और रामपुर। खटोली के इलैक्शन च जिहड़ी अजीत सिंह की पार्टी सी, 28,000 नाल वोटर मिली। रामपुर च BJP जीती है, जिथे आम तौर पर समाजवादी पार्टी का जीत सी। बिहार च BJP 3,000 वोटर नाल जीती है, उत्थे जिहड़ा BJP ने उत्थे सीट लई है। सो जिहड़ी 7 विधानसभा सीटा है, और ओके राजस्थान च कांग्रेस ने जीती है। सो जिहड़ा मोदी का एक नैशनल परस्पैक्टिव सी, नैशनल इमेज सी टू विंग इन डिफरेंट स्टेट्स, वह मेरे सामने डाई आउट हो रहा, क्योंकि थोड़े को नवी चीज़ तो है नहीं कहने वाली। कोई गुजरात कैन नॉट बी इंडिया एंड इंडिया कैन नॉट बी गुजरात। गुजरात च ऑलमोस्ट गुजरात बिजनेस बहुत स्ट्रोंग है, बिजनेसमैन बहुत स्ट्रोंग है। सो बिजनेसमैन वांट ए कॉरपोरेट इंडिया, गुजरात रिप्रेजेंट्स ए कॉरपोरेट इंडिया। और तुसी जे इंडिया दे TV चैनल नु सुनो, वो सारे गुजरात दा गुणगान कर रहे सारे। थैंक यू वेरी मच। प्रोफेसर कैशव पटेल जी, लोगों का कहना है कि 2 तरीके की हुई है चेहरा, फेसिस मोदी चेहरे नु वोट बहुत पैंदी आ, चारे पासे पैंदी आ गुजरात दे विच पे, दैट्स वेरी गुड। मुद्दियां दे कह रहे ने कि मुद्दियां दे विच हिमाचल च पई हैगी आ, पीपल से दैट सेम थिंग पंजाब आल्सो, मुद्दे पीपल वांट चेंज, पीपल डोंट वांट टू टॉक, पीपल डोंट हैव फेस। हुण जी पुछे कैशव पटेल जी, प्रोफेसर साहब। हां बोलिए सर, सत श्री अकाल जी, और हम जो ये इलेक्शन ये सबकी आंख खोलने वाली बात बनी है। गुजरात के इलेक्शन से बहुत यानी के गौरव करने की बात है, बहुत गौरव करने की बात है, फिर भी इट इज ए मैटर ऑफ प्राउड फॉर एवरीबडी एंड एवरी फॉर BJP, बट इट इज नॉट द गाइडलाइन फॉर द नेक्स्ट इलेक्शन ओनली, बिकॉज द क्योंकि जो हिमाचल प्रदेश में जो बात बनी, कांग्रेस का जो विजय हुआ वो अद्भुत बना है। अद्भुत इसलिए मैं कहता हूँ कि BJP की सरकार ने अगर अच्छा काम नहीं किया होगा तभी तो वो डिफीट हुए ना, तो उनको सोचना बनना चाहिए और सोचना चाहिए, क्योंकि वोटिंग 2 प्रकार से होते हैं, जो काम करता है इन्हें उसकी तो गलतियां होती है, जो काम नहीं करता उसकी गलती तो होती नहीं है, लेकिन मनुष्य स्वभाव एक प्रकार का है कि वो एक व्यक्ति से नाराज है तो दूसरा अच्छा हो या न हो उसके प्रति उसका लगाव चलता है। ये वोटिंग के बारे में तो ऐसा ही होता है कि भाई हमें BJP अच्छी नहीं लगी, यहाँ उसने अच्छा काम नहीं किया, या एक दो जो प्रभावित व्यक्ति है उनको उन्होंने नाराज किया, तो उन यानी कि 1-10 व्यक्ति का प्रेम संबंध कर, 1 व्यक्ति का प्रेम संबंध करना आसान नहीं है, लेकिन 1 व्यक्ति को अगर आप नाराज करेंगे तो 100 व्यक्तियों को वो मार्केटिंग करेगा आपके विरुद्ध में, ये यानी कि विरोधी मार्केटिंग जल्दी बनता है। तो BJP के लिए ये आँख आँख
यानी कि सोचने की बात है, उसकी आंख खोलने की बात है, बहुत अच्छी तरह सोचने की बात है। 2024 के इलेक्शन के बारे में उनके लिए बहुत सोचने के लिए ये मार्गदर्शन है। ये हिमाचल प्रदेश के इलेक्शन के बाद में ये हमारे लिए तो कुछ भी बात हो, लेकिन बीजेपी के लिए तो आंख खोलने की बात है, उनको सोचने की बहुत बात है। ये मार्गदर्शन है उसके लिए, बीजेपी के लिए। अब बात है ये गुजरात में, गुजरात में आप जीती नहीं, गुजरात क्या, दिल्ली, दिल्ली में म्यूनिसिपैलिटी में ये आप 2014 से आगे बढ़ी है। उसने जैसे उसके कदम रखा है वो उस कदम को कोई निकाल नहीं सका, ये उसके लिए एक अच्छी बात है, लेकिन बीजेपी लिए अच्छी बात नहीं है। बीजेपी कुछ कर ही नहीं पाई, ये अच्छी बात नहीं है। यानी कि दिल्ली में जो कपूर साहब ने बताया ना, दिल्ली में प्राइम मिनिस्टर है, मिनिस्टर है, वो अपने अपने एरिया में है, लेकिन उनके मेरा भी उसके साथ सहमत है कि भाई वो वहाँ है फिर भी इनके दिल्ली में कुछ नहीं कर पाए, ये बीजेपी के लिए अच्छी बात नहीं है। तो उनको 2014 के लिए ये भी आँख खोलने की बात है बीजेपी के लिए। अब बात है गुजरात की, गुजरात के प्रभाव की बात है। गुजरात हमेशा भारत को मार्गदर्शन करने के लिए तैयार है, भूतकाल में भी था, आजादी के दरमियान भी था, उसने अच्छे अच्छे यानी हर एक जगह अपने अच्छे नेता है। झांसी की रानी ने तो हमारे आजादी के लिए प्रभावित किया, बहुत गोपाल बाल गोपाल कृष्ण और कलकत्ता के चंद्रबाबू बहुत नेता थे हमारे जिन्होंने आजादी के लिए बहुत काम किया, लेकिन गांधी जी आए और सरदार वल्लभ भाई पटेल आए तभी तो ये आजादी की लड़ता की बढ़ी। तो इस तरह से अभी इस दफा यानी कि गुजरात में मोर देन 156 टू अचीव इज नॉट इज ऑर्डिनरी थिंग, एवरीबडी शुड थिंक, बिकॉज गवर्नमेंट नॉट ओनली द गवर्नमेंट डूइंग गुड वर्क हियर बट वी आर जजिंग द बैड गुड थिंग गुड। हम किसी का नहीं करते कि ईशा की वजह से हम वोटिंग नहीं करते, ये बात है इसमें। अगर एक बात की ईशा हो और लेकिन आज के बाद यहाँ भी बीजेपी के लिए है कि आपने यानी कि आप आम आदमी पार्टी ने यहाँ अपना पैर शुरू कर दिया, 5 सीट बनाई। हालांकि ये 5 सीटें आम आदमी के प्रभाव से नहीं हुई है, ये अपनी अपनी अपने खुद की इमेज से वो लोग जीते हैं। वो सब प्रभावित थे यानी कि कैपेबल पर्सन थे, किसी ने किसी को बीजेपी ने नाराज किया तो वो उसमें जोड़ कर जीत गए हैं। तो ये अच्छी बात, ये भी बीजेपी के लिए एक आँख खोल के सोचने की बात है। लेकिन ये इलेक्शन 2024 के बीजेपी के लिए आँख खोलने के लिए अच्छा। प्रोफेसर साहब सोच के रखना है, 2 मिनट फिर आना तुझे। तो बाद कश्मीर मलिक साहब जी, लार साहब अपने तहानो बड़ी खुशी होएगी, मतलब 5 सीटा ले गया 30% वोट फर्स्ट टाइम इन गुजरात दे विच ले आके नेशनल पार्टी बन जाना, आई थिंक यू पीपल वेरी हैप्पी। बट पंजाब दे मामले दे विच लोग बड़े नाराज हैगे ने वर्ल्ड वाइड NRI, थोड़ा जिहा ओहदा भी आपां गल करांगे फिर। चाहां गो हेड जी मलिक साहब प्रोफेसर। हां देखो, जिस तरह गुजरात दे इलेक्शन दी गल हैगी आ ते ओ तो सारे पता है कि किस तरह साडी ਫਾਰਮਸ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ 13% ਵੋਟ ਲੈਣੀ ਔਰ 40 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੇ ਵੋਟਰ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਹੈਗੀ ਉੱਥੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਉੱਥੇ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਹੈਗੇ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਸੈਟਿਸਫੈਕਟਰੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ 5 ਸੀਟਾਂ ਮਿਲ ਗਈਆਂ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ 4 ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਨੀਮਮ 6% ਦੇ ਵੋਟ ਲੈਣੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਬਣਦੀ ਆ। ਤੋ ਸਾਡੇ ਗੁਜਰਾਤ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ 13% ਵੋਟਾਂ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈਗੀ ਆ, ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਤੇ ਗੋਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ 6% ਵੱਧ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਜੇ ਸਾਡੀ ਹੈਗੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈਗੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਬਣ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ, ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤੀ ਹੈਗੀ, ਉੱਥੇ ਐਂਟੀ ਭਾਜਪਾ ਵੋਟ ਪਈ ਹੈਗੀ ਆ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਖੜੇ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਗੁਜਰਾਤ ਚਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੰਸਟੀਟਿਊਸੀ ਸਾਡੀ ਗੁਜਰਾਤ ਤੇ ਸੀਗੀ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਹਿਮਾਚਲ 'ਚ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਖੜੇ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਪੋਗੈਂਡਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕੰਪੇਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਹੋਏ ਕੰਸਟੀਟਿਊਟ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ
इसके जिहड़ी भाजपा नूं हार होई हैगी आ हिमाचल चो ओ इहदे एंटी इनकंपिज कर होई हैगे आ ना कि कांग्रेस की फेवर च होई हैगी आ। जिथों तक गल हैगी दिल्ली की जी कि तुहानूं पता जिहड़ी साडी पार्टी हैगी आ सिर्फ 10 साल पुरानी पार्टी हैगी आ और इहदे विच जद साडी पार्टी बाहर आई है दिल्ली दे विच ते चौथी इलैक्शन जिहड़ी है दिल्ली जीती हैगी आ तीन विधानसभा दे इलैक्शन लड़ी हैगी आ जी ते चौथी जिहड़ी हैगी आ इह एम सी डी लड़ी हैगी आ और ये तो थोड़ा पता है सेंटर सरकार ने कितना जोर लाया दिल्ली के इलेक्शन लड़ने वास्ते और उन्होंने जिन्हें उत्थे एम पी है सारे कंपेन की हैगी है सेंटर सरकार के जिन्हें मिनिस्टर सारे उत्थे आके की कंपेन डोर टू डोर पर फिर भी जो दिल्ली लोग हैगे वह बहुत पढ़े लिखे है साड़ी परफॉर्मेंस देख के जी है दिल्ली के काम किया है जितों तक गल हैगी पंजाब की क्योंकि ये गल ठीक है कि कुछ डेढ़ दो महीने जो सा नेता सीएम साहब हैगे आ इन्हों गुजरात में जो इलेक्शन कंपेन करनी पी है इस करके जो है थोड़ी एबसेंट रहे है कोई शक नहीं गल है जितों गल हैगी लॉ एंड ऑर्डर की पंजाब की जी क्योंकि थोड़ा एक गल पता है कि पंजाब के जोड़ा लॉ एंड ऑर्डर हैगी सिचुएशन ये हूने नहीं खराब हुई हैगी जोड़ा इतने गैंगस्टर वार है वो घट्टो घट 15 साल पुराना है जो अकाली सरकार बिल 2007 तो बाद जो गैंगस्टर पैदा हुए है पंजाब के उस तो पहले गैंगस्टर नहीं सके और जो पहली सरकार रही है चाहे अकाली भाजपा सरकार थी चाहे कांग्रेस सरकार थी इन्होंने उन्होंने बढ़ाया है तो सारे पता है कि यूपी चो लिया के एक गैंगस्टर रोपड़ जेल में रखा गया है और खर्चा किया गया सो इन्होंने पुस्त बनाई की है असं इन्होंने कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं ये नहीं है कि साड़ी सरकार बनते बाद ही जी है गैंगस्टर पैदा हुए हैं गैंगस्टर पहले पैदा किए हुए हैं सो असी उन्होंने बहुत सख्त लड़ाई लड़ रहे हैं और सू पूर्ण विश्वास है कि असं ये कंट्रोल कर लवेंगे बट इट विल टेक सम टाइम इट इज नॉट अ मैटर ऑफ अ शॉर्ट टाइम मेरे ख्याल थोड़ा थोड़ा लॉलीपॉप तीन पार्टियां दे दिता गया है हिमाचल च उन्होंने मिल गया कांग्रेस बीजेपी गुजरात चे आप दिल्ली मिल गया जिथों तक इंपैक्ट की गल हैगी है 24 दे इलेक्शन वास्ते मेरे हिसाब नाल इन्ना रिजल्ट थोड़ा उच्ची बोलो थोड़ा जा हां जी इंपैक्ट की गल कर रहे हां 24 दे इलेक्शन ते की इंपैक्ट होएगा मेरे हिसाब नाल इन्ना तिन्ना रिजल्ट दा कोई बहुता इंपैक्ट नहीं पैना 24 ते दैट इज टू फार उस तो पहला जे बड़ियां इलेक्शन नेक्स्ट ईयर च आउणियां 5-6 स्टेटां दीआं इलेक्शन होर आउणियां ओह बेसिकली महाराष्ट्र भी हो सकदी है राजस्थान है मध्य प्रदेश है छत्तीसगढ़ है ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਆਉਣੀਆਂ ਮੇ ਬੀ ਕਰਨਾਟਕਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਵੀ ਮੇਨ ਲੋਕ ਸਭਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਹਾਰੀ ਸੀ ਉਹ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਜਿੱਤ ਗਈ ਹੇਰਾ ਫੇਰੀ ਕਰਕੇ ਤੇ ਮੇਨ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਲੋਕ ਸਭਾ 'ਚ ਫਿਰ ਬੀਜੇਪੀ ਜਿੱਤ ਗਈ ਸੋ ਅਜੇ ਟੂ ਅਰਲੀ ਹੈਗਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿ ਪ੍ਰੋਡਿਕਟ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ 'ਤੇ ਕੋਈ ਇੰਪੈਕਟ ਪਏਗਾ 24 ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕੋਈ ਇੰਪੈਕਟ ਨਹੀਂ ਪਏਗਾ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗੇਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹੈ ਜਾਂ ਨੈਕਸਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕੋਈ ਗੇਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਕੋਈ ਗੇਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਸਿੰਪਲੀ ਉਹ ਗੁਜਰਾਤ 'ਚ ਜਿੱਤਿਆ ਗੁਜਰਾਤ 'ਚ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮੇਨ ਇਸ਼ੂ ਸੀਗੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵੋਟ ਨੂੰ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਉੱਥੇ ਗਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਇਫੈਕਟਿਵਲੀ ਪਲੇ ਕੀਤਾ 5 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤੀਆਂ ਹੁਣ ਚਾਹੇ ਅੱਜ ਇਫੈਕਟਿਵਲੀ 4 ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਰਹਿਣੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ 13% ਵੋਟਾਂ ਵੀ ਲੈ ਗਏ ਹੈਗੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਸਿਕ ਪਰਪਸ ਸੀਗਾ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਣਾ ਬੀਜੇਪੀ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਫੇਵਰ 'ਚ ਜਿਹੜੇ 2-3 ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ ਉਹ ਇੱਕੋ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਸੀਗਾ ਮੋਦੀ ਸਨ ਆਫ ਦਾ ਸਵਾਲ ਉਹਨਾਂ ਸੀ ਜੇ ਮੋਦੀ ਭਾਈ ਇੱਥੋਂ ਹਾਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਬੀਜੇ ਉਹ ਸਰ ਨੈਕਸਟ ਪੀ ਐਮ ਕੌਣ ਹੋਏਗਾ ਪੀ ਐਮ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਗੁਜਰਾਤ 'ਚ ਜਿੱਤਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵੋਟ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਤੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਸਿੰਪਥੀ ਵੇਵ ਜਿੰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਰਕ ਉੱਥੇ ਕੀਤਾ ਪਲੱਸ ਉਹ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ 2002 ਦੇ ਐਕਟ ਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਸ਼ਾਹ ਔਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਵੋਟ ਕੰਸੋਲੀਡੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸੀ ਉਹ ਰੋਲ ਦਾ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਬੀਜੇਪੀ ਇੰਨਾ ਨੰਬਰ ਲੈ ਗਈ ਇਹ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਵੇਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਮੀਡੀਆ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬਸ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਸਵੀਪ ਕਰ ਗਈ ਉਹ ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਭੁੱਲ ਰਿਹਾ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪਣੇ ਗੇਨ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਸਿਟੀ ਹੈ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ 15 ਸਾਲ ਦੀ ਐਂਟੀ ਇਨਕੰਬੈਂਸੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਫੇਲੀਅਰ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੇਨ ਕੀਤਾ ਕਾਂਗਰਸ ਇੰਨੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਹਿੱਟ ਕਰ ਸਕਦੀ ਇਸ ਕਰ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਸ਼ਿਮਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਂਸਿਸ ਸੀਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਬਾਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ 2-3 ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਸਾਰੀਆਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਜਿੱਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੈਸੇ ਮੱਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਉਹਨੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਐਡਮਿਟ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਕਿਉਂ ਭੱਜ ਗਏ ਹਿਮਾਚਲ ਛੱਡ ਕੇ
कि उदो ये बीजेपी या आपने दोनों ने नहीं सोचा भी जे भज गए तो फिर तक कांग्रेस जित जूगी तो जो रेंदे एक अद्धी परसेंट अद्धा परसेंट भी मैं वोट हो तोड़ जाते तो बीजेपी की गवर्नमेंट उत्थे बन जानी सी इन्हां दी कितें मिसकैलकुलेशन हो गई है सो आई डोंट नो किवें करे सो बेसिक जिहड़ी इनिशियल इंपैक्ट है इनफॉर्मेशन वे कि इहना रिजल्ट दा आ गया इन्हां कारण के जित्तियां तेने पार्टियां और इहना इंपैक्ट जिहड़ा 24 ते मेरे हिसाब नाल कुछ नहीं होना थैंक यू सर थैंक यू जी थैंक यू चीमा साहब प्रोफेसर कपूर साहब जी अपने फ्रिजनो तो जी कैलिफोर्निया हां जी अपने चीमा साहब ते मलिक साहब ते गुप्ता साहब ने कने काफी डिटेल दे विच कने किया है मेरा विचार है कि भी गुजरात च जिहड़ा इलेक्शन होया मोदी फैक्टर वाज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर मोदी साहब ने बहुत कंपेन कीती उत्थे He had more than 30 rallies. He was almost everywhere. ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਆਪਣੇ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਹਾਰ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਆਪ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਹੋਈ ਆਪ ਵਾਜ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਫਾਰ ਦੀ ਡਿਫੀਟ ਆਫ ਕਾਂਗਰਸ ਇਨ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਕਲੀਅਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕਿ ਦੈਟ ਆਪ ਵਾਜ ਦ ਡਿਵਾਈਡਿੰਗ ਫੈਕਟਰ ਐਂਡ ਦੋ ਇਟ ਇਜ਼ No doubt, congratulations अपने आप पार्टी ने के नेशनल पार्टी बन गई जिथे आप पार्टी ते कांग्रेस पार्टी अगेंस्ट बीजेपी किसी भी स्टेट होएगी कांग्रेस विल सफर अगेन अनडाउटली कांग्रेस विल सफर बिकॉज द पीपल वोट जड़े ने दे विल बी डिवाइडेड ते हिमाचल प्रदेश के बिच कहना कांग्रेस जीती है बिकॉज आप वॉज नॉट वेरी स्ट्रोंग ओवर देयर इन माई ओपीनियन दैट्स वाई एक्चुअली कांग्रेस की कहना उत्थे काफ़ी रूट्स है वेरी वेल रूटेड इन हिमाचल प्रदेश आप इज जस्ट ए वेरी न्यू एंट्री ते दे वर नॉट एबल टू डू मच कंपेन उन्होंने कॉन्सनट्रेशन जी गुजरात चीगी और वजह करके कांग्रेस जीती उत्थे अपने विच इज ए ट्रेडिशन ऑलसो देयर एवरी फाइव ईयर दे चेंज द न्यू पार्टी कम्स अप द पार्टी इन पावर गोज आउट ऑफ पावर द अदर वन कम opposition comes in power that has been going on for some time like that baki eh hai ki bhai hindu factor jada siga was also responsible in addition to modi factor in gujarat national part national level te bhi ehi chalega my own indication prediction eh hai ki 2024 de vich impact zarur payega ida and modi factor will again play a major role gujarat madhya pradesh महाराष्ट्र और सब जगह थे ये हिंदू फैक्टर जड़ा है इट विल बी एक्चुअली अगेन प्लेइंग मेजर रोल इंडिया के बिच अपने गैरी साहब ने किया सी शुरू बिच लोग जड़े ने उत्थे वोट पाते ने कास्ट के बेसिस से जात पात बहुत इज अ वेरी बिग फैक्टर हिंदू धर्म का जड़ा है वह बड़ी बिग फैक्टर सैकुलर फोर्स जड़ी हैं दे आर बिकमिंग वीकर एंड वीकर ईच टाइम लाइक दैट ते द हिंदू ब्लॉक फोर्ट वोट जड़ा ए विल गो अगेन टू बीजेपी एंड यूपी दे विच करी दे आर गोइंग टू विन अगेन इन माय प्रेडिक्शन जड़ी है बिकॉज ऑफ द हिंदू फैक्टर दे आर गोइंग टू मोबिलाइज दैट बीजेपी इज गोइंग टू मोबिलाइज दैट इन ऑल द स्टेट अदरवाइज दे कैन नॉट विन दे कैन नॉट विन एट ऑल एनी स्टेट अनलेस सेंट्रल दे मोबिलाइज द हिंदू फैक्टर एंड द मोदी फैक्टर दिस कंबाइंड टूगेदर will actually have impact in the 2024. That is my prediction actually, but I also very happy that AAP has become a national party. I hope it does not remain a party in paper only, it becomes in reality. They have to work very hard for the impact that I Congress will definitely get. The rest is that Gandhi Ji's yatra is happening here, all Gandhi Ji's, I doubt it very much if it will have any impact on the national election. This is my prediction is like that. This is all what I have to say. Thank you. Professor. Rupi ji, apne IT. Haan ji. Nahi, bilkul eh election da result da jehda impact 2024 de upar da pauga. Kyunki dekho eh election apne theek hai chaldi rehndi ne jivein hun vi hai. Hun jehde Gujarat de election de result ne kyunki ek wari jadon state winning mode de vich aa jandi hai ਉਹਦੇ ਲਈ ਨੈਕਸਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸੌਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉੱਥੇ ਦੀ ਸਟੇਟ ਲਈ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਸਾਰੇ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ
ਤੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੀਗੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤਾਂ ਗਾਇਬ ਹੀ ਨੇ ਹੁਣ। ਵੋਟਰ ਸੈਂਟ੍ਰਿਕ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਈ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਿਰਫ ਵੋਟਾਂ ਤੱਕ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ, ਭਾਵੇਂ ਮਹਿੰਗਾਈ ਆ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਨੇਬਰਿੰਗ ਕੰਟਰੀ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਓਦਾਂ ਸਮਝੌਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਉਵੇਂ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਇਹ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਵੀ ਕੀ ਹੈ ਆ। ਬਸ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਬਾਕੀ ਐਕਸਪਰਟਸ ਨੇ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨਾਲ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੱਲੀ ਜੀ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਚ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਹਰਿੰਦਰ ਚੀਮਾ ਜੀ ਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਹਰਿੰਦਰ ਚੀਮਾ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਆ ਭਾਜਪਾ ਦੀ, ਤੇ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਉਹ ਗਲਤ ਹੈਗੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਵੀ ਰਾਈਟ ਬਣਦਾ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨੀ ਹੈਗੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਉੱਥੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਥੱਲੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਭਾਜਪਾ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਲੜ ਰਹੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਹੋਂਦ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉੱਥੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਰਾਈਟ ਹੈਗਾ ਪੂਰਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਕੀਆਂ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਰਾਈਟ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਰਾਈਟ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਸੋ ਇੰਨੇ ਨੀਅਰ ਫਿਊਚਰ ਵੀ ਹੁਣ 2024 ਤੋਂ ਪਹਿਲੋ ਪਹਿਲ ਕੰਟਰੋਲ 10 ਸਟੇਟਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿੱਥੇ 10 ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਇੰਪੈਕਟ 2024 ਦਾ ਪੈਣਾ ਹੈਗਾ ਆ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ 10 ਸਟੇਟਾਂ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਜੋ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਕਿਹਦੀ ਗਾਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਸਕਦੀ ਆ। ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਆਪ 'ਚ ਇਕੱਠੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ, ਜੇ ਤਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਫਿਰ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੋਰ ਆ ਸਕਦੇ ਆ। ਪਰ ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਡਿਵਾਈਡਰ ਰਹੇ ਜਾਂ ਭਾਜਪਾ ਨੇ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਇਕੱਠੇ ਨਾ ਰਹਣ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਚਾਂਸ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਹੈਗੇ ਆ ਆਮ ਆਦਮੀ ਸੋਰੀ ਆਪਣੇ 2024 ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਸਭਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਲੈਟ ਮੀ ਕਮ ਵਨ ਬਾਈ ਵਨ। 75 ਈਅਰ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਵੀ ਦੇਖ ਲਈ ਆ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਬੜਾ ਕੁਛ ਦੇਖ ਲਿਆ ਉਹਨੇ, ਬਣ ਗਈ ਆ ਨਾ ਬਣ ਗਈ ਆ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਬਹੁਤਾ ਉਹਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਬਣ ਗਈ ਦੁਬਾਰਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਏਗੀ। ਬੀਜੇਪੀ 20 ਈਅਰਸ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਪਣੇ ਮੋਦੀ ਜੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਦੇ ਨੋ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਵਟ ਹੈਪਨ ਦੇ ਆਰ ਨਾਓ ਦੇ ਹੀ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਵਟ ਦੇ ਆਰ, ਜਿਵੇਂ ਕਪੂਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਆ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਬੇਸਿਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਚੱਲਣਗੀਆਂ ਫਿਊਚਰ ਦੇ 24 ਵਿੱਚ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਾਨੂੰ ਕੰਸਿਡਰ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੈਕਸਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 24 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਵਨ ਬਾਈ ਵਨ ਵਨ ਐਂਡ ਹਾਫ ਮਿੰਟਸ ਪਲੀਜ਼, 24 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੂ ਵਿਲ ਲੀਡ ਇਟ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ ਹੀ ਆ ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਬੀਜੇਪੀ ਵਾਲੇ ਕਹਿਣਗੇ ਜੀ ਬੀਜੇਪੀ ਜਾਏਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਲੈਟ ਮੀ ਡੂ ਐਜ ਏ NRI। NRI ਦਾ ਪਰਪਜ਼ ਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੈਟਰ ਫਾਰ ਇੰਡੀਆ, ਬੈਟਰ ਫਾਰ ਬੰਗਾਲ, ਬੈਟਰ ਫਾਰ ਗੁਜਰਾਤ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਇਲਾਕੇ ਨਹੀਂ ਆ ਜੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਠੀਕ ਨੇ ਜੀ, ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਨੋ। ਲੈਟ ਮੀ ਸਟਾਰਟ ਵਿਦ ਸੁਖਪਾਲ ਜੀ, ਵਨ ਐਂਡ ਹਾਫ ਮਿੰਟ ਪਲੀਜ਼, ਤਾਂ ਕਿ ਸ਼ਾਰਟ ਕਰਕੇ ਕਰ ਦਿਓ ਫਿਨਿਸ਼। 24 ਹੂ ਵਿਲ ਬੀ ਵਿਨਰ ਇਨ 3 ਪਾਰਟ? I can say it right now, but ਇਹ ਤਾਂ ਸਟੇਟ ਵਾਈਜ਼ ਜਿੱਦਾਂ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਵਧੀਆ ਰਹੂਗੀ ਉੱਥੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਵਾਈਜ਼ ਜਾਊਗੀ। ਸੋ ਆਈ ਵਿਲ ਸੇ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੈਡਿਕਸ਼ਨ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ ਵੀ ਇਫ ਦ ਅਦਰ ਪਾਰਟੀ ਡਸਨਟ ਰਾਈਜ਼ then BJP will take over 2024. Thank you. I think regional politics is different. 2024 ਦੇ ਜਦੋਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਏਜੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਬਣਨਾ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੈਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਾ ਉਹ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਔਰ ਨਾਰੇ ਨੂੰ ਵੀ ਵੋਟਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ। ਮੈਂ ਐਡ ਕਰ ਦਿਆਂ ਉਹ ਚਿਹਰਾ ਤੇ ਨਾਰਾ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਸਭ ਕਾ ਸਾਥ ਸਭ ਕਾ ਵਿਕਾਸ, ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੇਖ ਲਿਆ ਕਿ ਸਭ ਕਾ ਸਾਥ ਆਪਣੋ ਕਾ ਖਾਸ ਤੇ ਬਾਕੀਓ ਕਾ ਨਾਸ, ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੇਖ ਲਿਆ ਉਹ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਾ ਆਵੇਗਾ ਉਹ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਵਾਚਿੰਗ ਦ ਨਿਊਜ਼, ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਐਕਟੀਵੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਅਧੂਰੀਆਂ। ਔਰ ਬਾਈ ਦ ਟਾਈਮ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਮੋਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਚੇਤਨਾ ਜਿੱਥੇ ਖਲੋਤੀ ਸੀ ਰੁਕ ਗਈ ਆ, ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲੇਗੀ ਉਹ, ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਸਟੋਪ ਦੇਅਰ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਾ 2024 ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹ ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੀ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਇੰਡੀਆ ਔਰ ਡੈਮੋਕਰੈਟਿਕ ਇੰਡੀਆ, ਇਹ ਦੋ ਨਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਚੱਲਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਮਤ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੀ ਡਿਸਾਈਡਿਡ ਇਨ 2024 ਵੀ ਉਹਨੇ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਵਾਲੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਹੀ ਚੱਲਣਾ ਜਿੱਥੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿ ਉਹਨੇ ਡੈਮੋਕਰੈਟਿਕ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਮੁੜਨਾ।
ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਇਹ ਨਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕ੍ਰਿਸਟਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਹੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਵੋਟਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਪੈਂਦੀਆਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਵੀ ਬਹਿ ਜਾਵੇਗੀ ਤੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ ਫਿਰ ਡੈਮੋਕਰੈਟ ਡੈਮੋਕਰੈਟਿਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਲੀਅਰਲੀ ਜਸਟੀਫਾਈ ਕਰ ਸਕੇਗਾ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰ ਸਕੇਗਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੂਫ ਦੇ ਸਕੇਗਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਇੱਕ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲ ਫੇਜ਼ 'ਚ ਖੜਾ ਹੈ ਬੀਜੇਪੀ ਐਜ਼ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਔਰ ਲੈਸਰ ਕਾਂਗਰਸ ਐਜ਼ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਏਜੰਡਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਕਿਆ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਹੈ ਮੋਰ ਪਾਵਰ ਟੂ ਸਟੇਟਸ ਮੈਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਨਾ ਰੈਵਨਿਊ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀ 40 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਦਾ ਰੈਵਨਿਊ 40 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਤੋਂ 22 ਲੱਖ ਕਰੋੜ 22 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਇਕੱਠਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਐਜ਼ ਏ ਟੈਕਸ 8 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਐਤ ਕੀ ਡੈਟ ਹੈ ਆਪ ਦਾ ਤਾਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਡਾ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿਣ ਆਈ ਡਿਡ ਨੋਟ ਫਾਈਂਡ ਐਨੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਡਾ ਆਫ ਆਪ ਆਪ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਅਕੇਲੇ ਚਲੋ ਔਰ ਜੇ ਅਕੇਲੇ ਚਲੋਗੇ ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਹੈ ਇਹ ਕੋਲੂਸ਼ਨ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵਨ ਪੈਨ ਪਾਰਟੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੀ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਜੇ ਨਿਤੀਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਬੈਠਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਅਲਾਇੰਸ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਡਲੀ ਡਿਫੀਟ ਹੋ ਗਏ ਹਿਮਾਚਲ 'ਚ ਬੈਡਲੀ ਡਿਫੀਟ ਇਨ ਗੁਜਰਾਤ ਏਜੰਡਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਐਂਟੀ ਕਾਂਗਰਸਿਜ਼ਮ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਹੁਣ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਂਟੀ ਕਾਂਗਰਸਿਜ਼ਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਐਂਟੀ ਕਾਂਗਰਸਿਜ਼ਮ 'ਚ ਚੱਲੋਗੇ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ੀਰੋ ਹੋ ਜਾਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਜਿੱਤ ਗਏ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਸਮਾਲ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਸਮਾਲ ਪਾਰਟ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਜਿੱਤ ਗਏ ਪੰਜਾਬ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਇੰਡੀਆ ਔਰ ਇੰਡੀਆ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਪੰਜਾਬ ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਆਪ ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਡਾ ਹੈ ਮੋਰ ਪਾਵਰ ਟੂ ਦੀ ਸਟੇਟਸ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਸਟੇਟ ਬਣਾਓ ਦਿੱਲੀ ਸਟੇਟ ਚਲੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਫੈਡਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਬੈਠੀ ਹੈ ਉਹ ਸਟੇਟ ਨਾ ਸ਼ਾਇਦ ਬਣੇ ਪਰ ਮੋਰ ਪਾਵਰ ਟੂ ਦਾ ਸਟੇਟਸ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਏਜੰਡਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਡਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇਅਰਫੋਰ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟਾਂ 4 ਸਟੇਟਾਂ 'ਚ ਲੈ ਲਈਆਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਬਣ ਗਈ ਪਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਡਾ ਬਣਾਓ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੈਕਸਟ ਏਜੰਡਾ 2024 'ਚ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਿੱਤਣਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਟੇਟਾਂ ਨੂੰ ਮੋਰ ਪਾਵਰ ਦੇਣਗੀਆਂ ਚਾਹੇ ਮਮਤਾ ਕਹੇਗੀ ਮੈਨੂੰ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਪਾਵਰ ਦਿਓ ਇੱਥੇ ਅਖਿਲੇਸ਼ ਯਾਦਵ ਕਹੇਗਾ ਚਾਹੇ ਹੁਣ ਇਹ ਗੁਜਰਾਤ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਇੰਡੀਆ ਸਿਰਫ ਆਪਕੇ ਉਪਰ ਹੀ ਬੋਲਾ ਭਾਰਤੀ 2024 ਕੇ ਲਿਏ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਾ ਏਜੰਡਾ ਜਿਸਕੇ ਪਾਸ ਏਜੰਡਾ ਹੋਗਾ ਉਹ ਹੀ ਜਿੱਤੇਗਾ ਪਟੇਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇਖੀਏ ਹਮੇ 2024 का वो भारत का इलेक्शन होगा वो कोई स्टेट का नहीं है विधानसभा का इलेक्शन और राष्ट्रीय इलेक्शन ये दोनों में फर्क हमेशा रहा है कभी कभी हमने ये भी देखा है कि विधानसभा के इलेक्शन में एक पार्टी है लेकिन राष्ट्रीय इलेक्शन में दूसरी पार्टी होती वो भूतकाली बन चुका है इस दफा ये तो है कि हमारे भारत के लिए हमारे भारत की शान किसने भरे अब तक में तो मोदी साहब ने हमारे भारत का विकास सबसे ज्यादा कब हुआ तो ये 5-8 साल में ये सब इनके एनआरआई तो सबको आप मत ये सब देखो अगर तटस्थ दृष्टि कभी किसी की ईर्ष्या मत कियो हमें भारत देखना है हम एनआरआई है हम भरे बाहर बाहर है लेकिन हमारा दिल भारत के लिए है भारत के लिए हमें बोलना है कपूर साहब आपको ये देखना चाहिए और इसलिए सब गाइड करो यार आप प्रोफेसर है तो मेरा ये कहना है कि ये तो सब सोचेंगे कि भारत के विकास के लिए सिर्फ बीजेपी और मोदी साहब की लीडरशिप में ही 2024 का इलेक्शन हम जीतेंगे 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 ब्यूटीफुल प्रोफेसर आप कश्मीर जी मलिक साहब देखो ये गल है कि ਇਹ ਕਹਾਵਤ ਹੈ ਕਿ ਦੈਟ ਰੋਮ ਵਾਸ ਨੋਟ ਬਿਲਟ ਇਨ ਅ ਡੇ ਸੋ ਜੇ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵੀਂ ਪਾਰਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਡਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਹੁਣ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਬਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਵਿਦ ਦਾ ਪੈਸੇਜ ਆਫ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਡਾ ਵੀ ਹਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਡਾ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਭਾਜਪਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ
सिंगल पार्टी हैगी आ और इसने 2019 नारा दिता सीगा कि असीं 15-15 लाख रुपए जिहड़ा हैगा कले कले खाते जमा करावांगे काला तां सारा वापस लेके आवांगे और किसानां दी आमदन हैगी 2022 तक डबल करांगे और हरेक साल 2 करोड़ जिहा जॉबां हैगी असीं नौजवान देवांगे और मेरे हिसाब नाल फिर उस तों बाद इहने कहि दित्ता कि इह साडा जुमला सीगा जी। सो ये तो जुमलेबाज पार्टी हैगी है, इन्हें जुमला कोई ना कोई नवा कढ़ना है, लोगों मगर लाने की कोशिश करनी हैगी है, और इंडिया के बच्चे महंगाई हैगी है, टॉप से हैगी है। मोदी सरकार तो पहला जो सिलेंडर 350-400 रुपए अज 1100-1200 मिलता है, हाँ जी। तो इस जो पेट्रोल डीजल से जो 60-65 रुपए पर लीटर से 100 रुपए पर लीटर बढ़िया है, इस तरह बाकी भी सारा कलैप्स हो चुका है। तो इस करके जिन्हें कारपोरेट कराने है उन्होंने देश बेची जा रहा है, आम जो पब्लिक का उन्होंने कोई फिक्र नहीं है नहीं हो। सो जिहड़ा 2024 इलेक्शन होएगी वो आम आदमी पार्टी वर्सेज भाजपा होएगी और जो साडा एजेंडा है सो गुप्ता थोड़े अपने विचार है नेशनल जीता होगा और सानू यह पूरी गरंटी है कि लोग सारा पूरा साथ देंगे और पूरी कोशिश करा कि हरेक स्टेट के अपने जो है केंद्र खड़े करा और लोगों जो काम किए है बाकी स्टेट सरकार है उन्होंने बारे जानकारी देवे और जो इस करके जो 2024 इलेक्शन हैगी आम आदमी पार्टी भाजपा होगी क्योंकि कांग्रेस हैगी बिल्कुल थले जा रही है। थैंक यू अपने चीमा साहब जी लॉर्ड साहब। हाँ जी सर 24 बाद देखो जी जो लास्ट है 14 तो 19 के बीजेपी आई है जो अज की डेट लगता कि बीजेपी जितेगी पर मेरे ख्याल में इंडिया के इंट्रस्ट में नहीं कि बीजेपी जिन्नी देर रहेगी पावर के उन्ना ही इंडिया के इंट्रस्ट डाउन होते रहेंगे। सो किसी ना किसी उन्होंने चैलेंज करना पैना और चैलेंज करने वास्ते जो संभावना हैगी है उही है कि नैशनल पार्टी कांग्रेस लैड लीड करेगी और रीजनल पार्टियां सारिया रल के जे तां डिफीट कर जे तो सारिया इकट्ठिया हो गई माइनस अपोजिशन पार्टी माइनस आप क्योंकि आपने रोना रलना नहीं तो इन्होंने डिवाइड करना इन्होंने वोट डिवाइड करनी है। सो इन्हू छड़ के आप की अपनी गिनती कोई नहीं हैगी बाकी सारिया पार्टियां इकट्ठिया दे कैन चैलें और बीजेपी डिफीट कर सकियां यही एक संभावना है जो नहीं कर सो चाहे आपकी रजामंदी हो बीजेपी को गेम प्लान करके इन्होंने इकट्ठे ना हो जिम्मे इन्होंने मल्ली साहब ने कहा बीजेपी गेम प्लान करती है तो बी आप ही आलसो पार्ट ऑफ दैट उस गेम प्लान च ही आ जाते हैं जो बाकी टीम बाकी पार्टियां इदा नहीं रल गई इकट्ठिया नहीं होगा इन्होंने गेम प्लान करके तो बीजेपी सक्सीड कर जाएगी अदरवाइज जे अपोजिशन पार्टियां सारी इकट्ठिया हो जाए माइनस आप तो दे आ इन पोजिशन टू डिफीट बीजेपी वो कर सकियां ने। बाकी हुण मल्ली साहब ने बड़े कहते मोदी साहब ने इन्ने नारे दिते सी आ नारे दिते सी ठीक है नहीं किते तो मल्ली साहब आपने भी कर किहड़ा कुछ कर दिता वो कहते भी गैस सिलेंडर की प्राइस दस रहे हैं सर वो ना रेलवे रिलेटेड हैगी है तो रेता की ट्राली हुण किन्ने दी दस दे शायद इन्हां नूं पता होगा मैं दस देता चंगी गल दूजी आम लोगों की जो गल करते हैं और सर 70 सालों तो जो बैठे 70 सालों तो जो बैठे चुना घर ढा के बाहर सड़कते करते आम लोगों की गल कर रहे हो इस करके जी है जो नवी पॉलिसी हो जाएगी अप्रैल पता लगेगा रेता की भाव मिलता है बीजेपी जीतेगी दो ही सेज बिकॉज इज अ मेंबर ऑफ द बीजेपी और सपोर्टिव आई एम नॉट अ फाउंड ऑफ बीजेपी बट आई हैव अ same feeling the BJP is going to come to power again in 2024 unless until there is a unity among all these opposition party there is no way to defeat BJP unless until there is an alternative unity among all the opposition party which I don't see will be happening. I think I can just repeat this 2024 election will decide the destiny of India whether India wants to become a corporate India, run by corporate, or wants to be a democratic India
what was the slogan when it became independence. That was the whole purpose, to free India, to make it democratic, not corporate. Corporate to chal reya si British, unna to vadhiya corporation kiti si, aur they should have let them work. So the fight is going to, the issue is going to be whether India wants to be in future a corporate run India or democratically run India. So at the moment, BJP represents, is the face of corporate India, unless they change it, because there is still a lot of time between now and 24 election. Jithon tak Aam Aadmi Party de agenda da sawal hai, Gupta ji ne jis tarah kiya, oh Aam Aadmi Party National Party te halli hun bani hai, oh agenda bhi bana legi. Jis tarah oh unne aakhya si ohdi mangni ho gayi, ohdi mirzi bhi hat jayegi. ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਏਜੰਡੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਦੇ ਆਰ ਨੋਟ ਬੀਇੰਗ ਐਕਸੈਪਟਡ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਰੀਵਾਈਜ਼ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ. ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਣਗੇ ਏਜੰਡਾ, ਪਰ ਏਜੰਡਾ ਵਿਲ ਬੀ ਕਲੀਅਰ ਕਿ ਇਟ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀ ਪ੍ਰੋ ਪੀਪਲ ਏਜੰਡਾ ਔਰ ਪ੍ਰੋ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਏਜੰਡਾ. ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਫਾਰਮਰਸ ਜਿਹੜੀ ਐਜੂਟੇਸ਼ਨ ਉਹ ਤਿੱਖੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਦੈਟ ਵਿਲ ਕ੍ਰਿਸਟਲਾਈਜ਼ ਈਵਨ ਮੋਰ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕਿਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਨੇ ਜਾਣਾ, ਐਂਡ ਦੈਟ ਵਿਲ ਇੰਪੈਕਟ ਦ ਪੀਪਲਸ ਓਪੀਨੀਅਨ ਆਲਸੋ. ਚੇਤਨਾ ਜਿੱਥੇ ਖਲੋਤੀ ਸੀ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟ ਵਿਲ ਮੂਵ ਫਾਰਵਰਡ. Beautiful. Thank you. Professor Patel ji, first of all, Modi ji, let me finish it. Modi ji te Bhagwant Mann, kam donne badhiya kar rahe ha. Modi ji pakad ke ED wale bhej ke arrest karwa rahe ha lokan nu, 2000 crore da takka bhara te kar rahe ne. Udhar Bhagwant Mann lagya ha Punjab de. We are very happy for that. Donne lagge range, teeji aap party, je teeji Congress ha, oda pata hi hega. So is a better thing is three party aa janenge, je Modi ji acha kaam karenge, acha job create karenge, acha revenue leke aunge, log people vote for him. Kalla Gujarat te Punjab nahi, Punjab ji never do like this. Punjab kade dekhda Hindu aa Sikh acha ke vote de dende ho, they go for Mudda. Right now we are talking about here. Rupi ji close kar de ji, agar 2 minute. Haan ji. ओके इदा है भी चलो 2024 दी इलेक्शन दे हजे आपां कह सकते हैं भी काफ़ी पक्ष ने ये क्योंकि जब तक जी ओपोजिशन पार्टीज ने डिवाइडेड ने तो उदों तक तो आप कोई वो नहीं कर सकते भी भाजपा तो होर कोई अगे लंघ जूगा तो क्योंकि जो यूनिटी होगी पार्टीज के मुद्दे अपने आपस के हो गए ता ही फिर लोगों की गल हो सकती है ता ही अगे कुछ फ्रूटफुल रिजल्ट हो सकता है बाकी अपने एक्सपर्ट्स की एक्सपर्ट ने बहुत अपनी इनपुट दी बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू वेरी मच थैंक यू